हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू राज गोट फार्म अजमेर इन राजस्थान में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं सिरोही के मेल। देख सकते हो आप, माशाल्लाह बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के अंदर है। फ्रेंड्स, किसी भाई को लेने हो तो खेमराज भाई से कांटेक्ट करें और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। और भी कोई ब्रीड चाहिए तो प्लीज़ संपर्क करें। खेमराज भाई के नंबर स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। ये राजस्थान की ऑल ब्रीड में काम करते हैं। सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल प्लीज़, ताकि आगे कोई भी वीडियो पोस्ट करे तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। यहाँ नहीं चला सब्सक्राइब वाला सिस्टम तो यार। इनका प्राइस रखा है हमने 250 पर केजी से। इनका बॉडी वेट आएगा आपके 30 से 50 केजी के अंडर। प्लीज़ फ्रेंड्स, लाइक एंड कमेंट, सब्सक्राइब माय यूट्यूब